क्यों बे इंसानों, दिख नहीं रहे आजकल? कहां हो? रहने दो, मत दो जवाब, पड़े रहो वहीं फिलहाल तुम जहां हो। बड़े दिनों बाद तो तुम्हारी रेस थमी है, मैं बाहर निकल पाई हूं। कटे हैं तुम्हारे पंख तो कहीं जाकर मैं फड़फड़ाई हूं। तुम हो कैद तो मैं आजाद हूं, तुम्हारे माथे पर सिकंद तो मैं आबाद हूं। तुम जिसे क्राइसिस कह रहे हो ना, मेरे लिए वही तो मरहम है। भर रहे हैं अब मेरे जख्म धीरे धीरे, घुटन भी पहले से काफी कम है। चाहती तो यही थी मैं, लेकिन इस तरह नहीं। तुमने ये रिश्ता बिगाड़ दिया है। खूबसूरत एक चित्र दिया था रंग भरने को मैंने तुम्हें, तुमने तरक्की के गड़ासे से उसे फाड़ दिया है। नहीं चाहती थी मैं कि हम कभी आमने सामने हों, क्योंकि मेरा सामना तुम कर नहीं पाओगे और तुम्हारा विनाश मैं देख नहीं पाऊंगी। अभी जो लगा ये तो ठोकर मात्र है। आगे से संभल जाना, और हो सके तो मेरे सर पर फिर से चढ़कर नाचना मत। मेरी बाहों के बदले तुम भी बाहें ही फैलाना, क्योंकि ऐसा नहीं किया तो तुम्हें पता ही है, अपनी रक्षा के लिए उठाया गया शस्त्र धर्म के खिलाफ नहीं। सुनो, टेक केयर।